यहाँ पर एकदम लग्जरी गाड़ियाँ आकर रुकती है। नौकर कार का दरवाजा खोला और लड़का हीरो के स्टाइल में बाहर निकला और जल्दबाजी में यहाँ से जाने लगा। इधर उसकी माँ वेट कर रही थी। लड़का आकर बोला, माँ आपने जरूरी में मुझे बुलाया? माँ बोली, यहाँ पर कुछ गुंडे आए थे और धमकी देते हुए बोले, इस कंपनी को मेरे नाम कर दो वरना मैं तुम्हें और तुम्हारे खानदान को नहीं छोड़ूंगा, ये बात ध्यान में रखना। तभी इसका असिस्टेंट बोला, इसमें डरने वाली क्या बात है, हम पुलिस को इन्फॉर्म कर देंगे और वे उनको धड़ाम से समझा देंगे। फिर लड़का इस लड़की को देखता है तो उसकी माँ बोली, अरे इसको मत देखो, इसकी अभी तक शादी नहीं हुई है और ये प्रेग्नेंट है। अचानक आदमी लड़की के साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करता है और लड़की गिरने लगी। तभी लड़का उसे जाकर बचा लेता है। दोनों की नजरें एक दूसरे पर जाती है। ऐसा लगता है कि ये आंखें पहले से खुद को जानती है।